हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे अस्टाकाइंड पी ड्रॉप्स के बारे में, जो मैनकाइंड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। इसकी जो एमआरपी रहती है 75 एमआरपी में अवेलेबल रहती है। इसका जो कंपोजिशन रहता है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, टर्ब्यूटालिन सल्फेट एंड गुआनफेंसिन। बात करेंगे इसके यूज़ के बारे में। इस ड्रॉप का यूज़ 1 महीने से लेकर 2 साल तक के बच्चों में खांसी के लिए यूज़ किया जाता है, यानी कि बच्चों में खांसी आ रही है, बलगम आ रहा है, सांस लेने में समस्या है, इन सभी कंडीशन में इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसका जो डोज रहता है 0.5 से लेके 1 ml तक एज और वेट के हिसाब से बच्चों को दिया जाता है। अपने डॉक्टर की सलाह से दें, खुद से ना यूज़ करें।